जो निभा ना सकूं ऐसा वादा नहीं करता, मैं बात अपनी औकात से ज्यादा नहीं करता। भले तमन्ना रखता हूं आसमान छूने की, भले तमन्ना रखता हूं आसमान छूने की, मगर किसी को गिराने का इरादा नहीं रखता। जो धोखा देकर जाए उसे जाने दो, जो तुम्हारे किरदार पर उंगली उठाए उसे उठाने दो। ये सब पलट कर आएंगे, बस तुम मेहनत करो और अपना टाइम आने दो। किसी को याद करना है, दिल से याद कीजिए, किडनी से याद कीजिए, फेफड़ा से याद कीजिए, दिमाग से नहीं। दिमाग केवल और केवल आपके करियर पे फोकस होना चाहिए। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? जब तक जिंदा हो शांत से रहो, मरना तो एक दिन है ही है।